হয়েছে বলতে এবার হচ্ছে আরিয়ানের ফ্যামিলি থেকে, মানে আরিয়ানের ফ্যামিলি থেকে হচ্ছে। আরিয়ানের ফ্যামিলি সম্পর্কে আমি এতদিন কোনো কথাই বলিনি, কারণ বলতে চাইনি, যার জন্য বলিনি। তো আজকে মানে আজকে আমি যে লাইভটা করবো, আমার কিছু কিছু মানে হিন্দিতেও বলতে হবে, কারণ আমি চাইছি এই লাইভটা যেন ওর ফ্যামিলি পর্যন্ত যায়। তো তোমরা অনেকে আমাদের লাভ স্টোরিটা দেখেছো, ওখানে একটা কথা বলা ছিল যে আরিয়ান একটা মিথ্যা কথা বলেছিল, তো ওই মিথ্যা কথাটা কি ছিল সেটা আমি আজকে বলবো। কারণ ওর ফ্যামিলি থেকে ভীষণ টর্চার হচ্ছে, মানে মানসিক টর্চার হচ্ছে আমার সাথে ওর ফ্যামিলি থেকে। ওর বোন করছে, সেটা হচ্ছে ওর ছোট বোন আলিয়া করছে। একটু ভালো আছে পুষ্পিতা, ভালো থাকার চেষ্টা করলেও ভালো থাকতে পারছি না, কারণ ভালো থাকতে দিচ্ছে না। তো আরিয়ানের সাথে আমার যখন প্রথম বিয়ে হয়েছিল, আরিয়ান আমার কাছে একটা কথাই লুকিয়েছিল যে আরিয়ানের কোনো ফ্যামিলি নেই, কেউ নেই, মা বাবা কেউ নেই, ভাই বোন কেউ নেই, নানির কাছে মানুষ। আর আমার সাথে যখন পরিচয় হয়েছিল তখন ওর বয়স ছিল 27 বছর, আমারও সেম ওর বয়স আর আমার বয়স সেম, ও আমার থেকে 6 মাসের বড় ছিল সত্যিটা। হ্যাঁ, শেয়ার তো করবোই, অবশ্যই করবো, কারণ আমি চাইনি এগুলো নিয়ে কন্ট্রোভার্সি হোক, কারণ যেটা হয়েছে হয়েছে, আমি এই সোশ্যাল মিডিয়াতে আনতে চাইনি। ওই যে আমি আগে আগে লাইভে বলেছিলাম যে আমাদের পাড়ার একটা মেয়ে আগে আগে ভিডিওটা করে দিয়েছিল। আর হ্যাঁ, অনেকে বলেছো যে ওর শেষ পিকটা ফটোটা কেন দিচ্ছ না, ওর ফ্যামিলি থেকে আমাকে বারণ করেছিল যে ফটোটা শেয়ার করবে না, বাট আমি শেয়ার করব, এখন শেয়ার করব আমি ওর ফটোটা, শেষ ফটোটা আমি শেয়ার করব, অবশ্যই করব, কারণ ওর ফ্যামিলির কথা আমি আর শুনবো না। তো ওর ফ্যামিলি যখন লুকিয়েছিল যে ওর ওর কোনো ফ্যামিলি নেই, কোনো কিচ্ছু নেই, তো হায়দ্রাবাদ হায়দ্রাবাদে আমাদের বিয়ে হয়েছিল, 3 মাস ওখানে ছিলাম, বিয়ের পর 3 মাস ওখানে ছিলাম। আরিয়ান হঠাৎ করে বলল যে চলে যাব বেঙ্গলে, মানে আমার বাড়িতে চলে যাবো। আর আমি বিয়ের আগেই বলেছিলাম যে তোমারও যখন কেউ নেই আর আমারও মানে বাবা একা, তো তোমাকে কিন্তু আমার মা বাবাকে দেখতে হবে। আমি ভাবলাম হয়তো এর মা বাবা নেই, হয়তো মা বাবা মানে বুঝবে, দেখবে। তো জানি না কেন লুকিয়েছিল, কিন্তু আমি বিয়ের 3-4 মাস পরে জানতে পারি যে ওর ফ্যামিলি সবাই আছে, মানে মা আছে, বোন আছে, ওরা আছে 4 ভাই বোন। ওর বোন শুধু বারবার বলতে চাইছে যে তুমি সোশ্যাল মিডিয়াতে এসে জানাও ওর সবাই আছে। হ্যাঁ, আমার হাজবেন্ড মুসলিম ছিল। তো আমি বলেছি হ্যাঁ জানানো হয়েছে, জানে সবাই। আর হ্যাঁ, অনেক ভিডিওতে আমি বলেছিলাম, মানে অনেক না, একটা ভিডিওতে হয়তো আমি বলেছিলাম যে ও খ্রিস্টান। তো এই কথাটা আমি কেন বলেছিলাম, এই কথাটা আরিয়ানই বলতে বলেছিল, কারণ আরিয়ান চাইতো না যে ও মুসলিম সবাই সেটা জানো, কারণ ও মুসলিম হলেও ওর অনেক অনেক হিস্টোরি আছে, যেটা ওর ফ্যামিলির মানে যা ওর ওর ফ্যামিলিতে থাকতে চাইতো না। অনেক আমি বলবো সেগুলো সব আস্তে আস্তে বলবো, আমি তো সোশ্যাল মিডিয়াতে আনতে চাইনি, ওর বোন যখন আনছে তখন আমাকে তো বলতেই হবে সবটা খুলে, তাই না? তো 4 মাস পরে আমি জানতে পারি ওর ফ্যামিলি আছে, ওরা 4 ভাই বোন, 2 ভাই 2 বোন, আরিয়ান সবার বড় ছিল, আর ওর মা বাবা নেই, বাবা মারা গেছে। তো এখন আমাকে কিভাবে টর্চার করছে, মানে প্রথম প্রথম কিছুদিন ভালোভাবে আমার সাথে কথা বলেছে, আর আরিয়ান কখনো ওর ফ্যামিলির সাথে আমাকে কথা বলতে দিত না, যার জন্য আমি কথা আমার কাছে কারোর নাম্বার ছিল না, না ওর বোনের নাম্বার, না ওর মায়ের নাম্বার, না ওর ভাইয়ের নাম্বার। ওর ভাইয়ের সাথে আমি কিছুদিন আগে কথাও বলেছি, ভিডিও কলেও কথা বলেছি, সেটাও আমি শেয়ার করবো। কমেন্ট কর রহি হো উসকো অর এক বাতে, ও মুঝে ক্যা বল রহি থি পাতা হ্যায় আলিয়া, তুমি ইউটিউব ডিলিট কর দো, ইনস্টাগ্রাম ডিলিট কর দো, কোই ভিডিও মত বানাও। মে বোলা দেখো আরিয়ান কা সপনা থা, মে ভিডিও করনা নাই চাতি, আরিয়ান জবরদস্তি করতি ভিডিও কর বোল কে, মে ভিডিও নেই করনা চাতি, কিউকি ইয়ে জো নেগেটিভ কমেন্ট আতি হ্যায় না, মে নেহি লে সকতি। और उसका जब सपना था, मैं उसका सपना पूरी करने का कोशिश कर रही हूँ, लेकिन वो लोग क्या बोल रहे, तुम वीडियो मत करो। मैं इंस्टाग्राम पे एक फोटो छोड़ा उसका हार्ट डाल के, उसके लिए भी मुझे बातें सुनाया, यहाँ तक कि उसके भाई के साथ बात किया, वो मुझे कॉल करके बोल रही है उसके भाई के साथ बात मत करो, बोल रहे मेरे भाई के साथ बात मत करो, उसका नंबर ब्लैक लिस्ट पे डाल दो। क्यों, किस कारण? उसका बहन जब हैदराबाद था, मुझे क्यों आया था, हम लोग 3-4 मंथ बाद क्यों आया था हैदराबाद से कलकत्ता में मेरे घर पे, आलिया ने बहुत बार उसको कॉल करके बोला था मुस्लिम बन जाओ, तुम्हारी बीवी को मुस्लिम बना, तो मतलब आर्यन ऐसा क्यों किया, क्यों किया, बहुत बार बोल के मतलब आर्यन को टॉर्चर करती, आर्यन मुझे बताया था,
मैं बोला हैदराबाद अच्छा थी ना, जब मुझे पता नहीं चला था, बाद में तो पता चला उसका फैमिली है, तब मैं आर्यन को बोला था हैदराबाद में जब था अच्छा था ना, क्यों आया बेंगल में, उधर बहुत अच्छा था, अच्छा जॉब कर रही थी। तब वो मुझे बोल रही थी, गालिया बार बार कॉल करके ऐसे बोलती है, जब घर में आया था तब भी कॉल करके ऐसे बोलते थे, इसी कारण क्योंकि आर्यन नहीं चाहती कि मैं मुस्लिम बन जाऊँ। और हाँ, वो ये जगह पे वो मेरी फैमिली के बारे में सोचती, मैं रहती हूँ गाँव में, गाँव में कुछ कुछ लोगों को पता भी नहीं था, कुछ कुछ लोगों को पता था, कुछ कुछ लोगों को पता नहीं था। वो नहीं चाह रही थी कि वो क्या है, वो मुस्लिम है, सब लोगों को पता चले और हमारी फैमिली के ऊपर प्रेशर आए। उस सच में अच्छा था, उसका सोच सब कुछ अच्छा था। अब बोल रहे हो, उसकी बहन बोलती है हम लोग प्यार नहीं करती, तो प्यार नहीं करती तो 4 साल तक क्यों था हमारे साथ, चली जाती ना आपकी फैमिली से, क्यों था हमारे साथ 4 साल, क्यों था? आप बोलना चाहती हो उसका कोई फैमिली नहीं है, मैंने नहीं बोलना चाहती उसका कोई फैमिली नहीं है। आप एक बार जाके मेरा फेसबुक पेज पे जाके देखो, उधर मैं बताया था आर्यन का कौन कौन है, बहुत सारी वीडियो पे भी बताया था, लेकिन आपके भाई ने नहीं बताना चाह रही थी उसकी फैमिली पे कौन कौन है। मैं आपको बहुत बार बोला आलिया आप एक बार इधर आ जाओ, आपने नहीं आया, क्यों नहीं आया, आपका भाई कुछ बोलेगा क्या? जब तक आपका भाई नहीं बुलाएगा तब तक आप नहीं आओगे। मैं तो बुलाती, आपका भाई नहीं बुलाती तो मैं तो बुलाती ना, आप क्यों नहीं आया? 4 साल में एक भी लोग कोई कांटेक्ट नहीं रखा सही से। अभी बोलती हो बॉडी नहीं आया, बॉडी देखने नहीं दिया, मैं बॉडी कैसे भेजू बोलो, कैसे भेजती मैं बॉडी? अब किसी को तो आना चाहिए था ना। अब सब लोग जब रास्ते में जाते हो सब लोग मुझे बोलती है कोई नहीं आया, मैं बोलती ना कोई नहीं आया। मैं खामोश रहना चाह रही थी कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने दो, अगर कुछ भी हुआ था पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चलेगा ना, आने दो, इसके बाद फिर मैं लाइफ में आऊंगी जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगा। क्योंकि ये बात जब सोशल मीडिया पे आया, उसका बहन जब लेके आया, मैं अभी पूरा सब कुछ शेयर करूंगी, लेके आऊंगी। अब मुझे बोल रहे मैं नाटक कर रही हूँ, ऐसे भी बोल रहे मैं नाटक कर रही हूँ, सब कुछ बताऊंगी मैं सब कुछ। उसकी गांव के उधर से भी आलिया का दोस्त लोग है क्या पता नहीं, कुछ कुछ लोग मुझे बहुत घटिया घटिया कमेंट कर रही है। मैं सही नहीं हूँ, मैं ना दिमाग से ना किधर से भी सही नहीं हूँ। मैं प्यार करके शादी किया था, हैदराबाद जाके भी मुझसे कांटेक्ट रखा, और हाँ वो जो हैदराबाद जिधर काम करती उधर मैं कांटेक्ट किया, उस जिन लोगों से मिलती वो लोग भी बता रही है, उन लोगों को भी पता नहीं था उसका फैमिली है, क्योंकि उधर सिर्फ मेरे बारे में और मेरी फैमिली के बारे में बताया, उसकी फैमिली के बारे में नहीं बताया। यहाँ तक कि हम लोग जब शादी किया था, जब हैदराबाद रहती हमारे साथ, उसका एक दोस्त रहती बपारस बोल के, उसको भी पता नहीं था कि उसका फैमिली है। तो आप बोलो आपकी फैमिली के बारे में आर्यन क्यों छुपाती, क्या राज है आपकी फैमिली में, क्या राज है आपकी फैमिली में, आपका फैमिली छुपाती वो जाना नहीं चाह रही थी। और हाँ, कोई कोई वीडियो बनाया मैं क्या बोलती है, बांग्लादेश घूमने गया, गोवा घूमने गया, हैदराबाद क्यों नहीं गया घूमने के लिए, बहुत बहुत लोगों ने वीडियो बनाया था। तो जब मैं हैदराबाद जाना चाह रही थी ना कि मैं हैदराबाद आऊँगी, तब आर्यन मुझे पैसा भेजती, बोलती तू इधर उधर जाके घूम के आ, हैदराबाद मत आ, ऐसे बोलती। आलिया ऐसे ऐसे कमेंट कर रही है। ओ हाँ, मैं आर्यन का नाम बता दूँ, क्योंकि वो चाह रही है उसके भाई के बारे में, मतलब पहचाने, उसका फैमिली है पहचाने, ठीक है। आर्यन का नाम है जाफर, उसका मम्मी ने शायद आमिर बोल के बुलाती, और उसका नानी, उसके आर्यन के पास से सिर्फ उसके नानी के बारे में मैं सुना, उसके माँ के बारे में ज़्यादा नहीं सुना, ज़्यादा नहीं बोला उसकी माँ के बारे में। उसका मम्मी का भी राज है, मैं खोलूँगी धीरे धीरे, उसका पापा का भी राज है, मैं धीरे धीरे खोलूँगी, जब खोलना स्टार्ट किया धीरे धीरे खोलूँगी, सब कुछ बताऊंगी। घटिया मुझे बोल रहे हैं ना, मैं घटिया नहीं हूँ, घटिया वो लोग हैं, घटिया आलिया है। मैं तो ज़्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं किया, आर्यन बहुत पढ़ाई लिखाई किया, बहुत दूर तक पढ़ाई लिखाई किया, लेकिन उसका नॉलेज देखो दूसरे को कमेंट करके। तुमको अगर डाउट है तुम इधर आ जाओ ना, इधर आके थाने में बताओ। काली एक लड़का, नाम नहीं बताऊंगी, कम्युनिटी पोस्ट किया था, उसको पता है, मेरे ननंद ने आलिया ने उसको बताया, तो मैं उसको बोला कमेंट पे, बोला मेरे पास स्क्रीनशॉट भी है सब कुछ है, कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आया तो तुम ऐसा बोल रहे हो, अगर पोस्टमार्टम रिपोर्ट पे कुछ और ही मिले तो मैं तो तुम्हारे नाम पे केस कर दूंगी। तो आलियन
अरे आलिया फिर बोल रहे हैं मैं सबको डरा रही हूँ। डराने क्या क्या है, मैं तो मतलब मैं थाने पे बात किया कल, थाने रात को थाने पे बात किया, ठीक है। आज मुझे थाने पे जाने का है, तो उसका लिंक भी सब कुछ दे दिया मैं थाने पे, तो बताऊंगी सब कुछ बताऊंगी, क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं आया, ये पूरा देख रही है थाना, क्योंकि थाना को पहले मिला था, मेरे पास न्यूज़ पहले पहले मिला थाने के पास से, थाना देख रही है ये सब कुछ। लेकिन आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोगों की तरह वीडियो बना के जा रही हो, आप लोगों की तरह वीडियो बना के जा रही हो, तो मुझे तो इसका तो वो लेना ही पड़ेगा ना। अब मैं स्ट्राइक नहीं दूंगी, अब जितना सारे वीडियो ये लेके उतरेगा, अब मैंने कुछ नहीं करूंगी, अब थाने वाले सब कुछ करेगा, मैं कुछ नहीं करूंगी। वो तो मतलब नहीं है, फिर भी मतलब चैन नहीं है उसको, और ना मुझे चैन है, ना मुझे जीने दे रहा है ये। उसके भाई को मैं सब कुछ बताया, उसके भाई ने मुझे खुद बोला कि आलिया को ब्लैकलिस्ट पे डाल दो, जब वो क्या बोलती है पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगा तब उसको भेज देना, ब्लॉक खोल के भेज देना, मैं वही करूंगी, भेज दूंगी, क्योंकि मुझे भी जीना है। मैं इतना और नहीं झेल सकती, मैं भी तो लड़की हूं ना, एक बार मेरा शादी हुआ था, फिर मैं प्यार करके शादी किया, फिर भी देखो नहीं नहीं रह पाया। এখানে অনেক নেগেটিভ কমেন্টও আসছে, আমি না ওই মুসলিম হিন্দুটা দেখি না, মানুষ দেখি। আর ওই মুসলিম হিন্দুটা না ভগবান বানিয়ে দেয়নি, ভগবান তৈরি করে পাঠায়নি, মানুষে করেছে এটা। সব মানুষকে কাটলে না রক্ত বেরোবে। আরিয়ানও কোনোদিন কাস্ট ফিলিং ওর মধ্যে ছিল না, আমারও নেই। হিন্দি মেয়ে বলা, যদি মে চাতে উসকে ফ্যামিলি তক যায়, हिंदी में बोल रहे हैं वो लोग, कैसे मेरे ऊपर मतलब ब्लेम कर रहे हैं यार, कैसे कर। देखो जिधर एक्सीडेंट हुआ था, आप लोग भी जिधर हो मैं भी उधर ही हूँ, आप लोगों को भी पता नहीं है, मुझे भी पता नहीं है। लेकिन पोस्टमार्टम आने दो, मैं आलिया को बार बार बोला, आलिया थोड़ी देर के लिए, थोड़ी दिन के लिए तुम थोड़ा खामोश बैठ जाओ, वो आने दो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने दो, फिर मैं देख रही हूँ। वो फिर पहले बोल रहे थे वो उसको मतलब दोस्त लोगों ने कुछ कर दिया, फिर अभी बोल रहे हैं मैं कर दिया। तुम्हारा दिमाग तो सही है ना आलिया, सच में दिमाग तो सही है ना। पहले बोल रहे थे उसका दोस्त लोग ऐसा ऐसा किया, तुम्हारे साथ तो कुछ दिन बातें नहीं कर रही थी, तुमको कैसे पता चला ये सब कुछ, कैसे पता चला तुमको, सच में आप पता चल रही है उसके फैमिली के साथ मुझे क्यों मिलने नहीं देती। और हाँ एक बात बोलूंगी, अगले लाइव में मैं बोला था वो क्या बोलती है उसका नाम क्या था, प्रतिवादी तंद्रा, प्रतिवादी तंद्रा, हाँ। तो वो दीदी, दीदी को मैं बताऊंगी, आप सब लोगों को बता रही हूँ कि उसका पूरा वीडियो मैं नहीं देखा था, क्योंकि मैं उस टाइम वीडियो देखने की हालत में नहीं था। मैं जब यूट्यूब में घुस रही थी, मेरा मतलब मेरा और आर्यन का वीडियोस देखने के लिए घुसती थी मैं, तो तब मुझे वो आ गया था, उसका जो टाइटल लिखा था वो टाइटल लिख के मैं बोला था दीदी के बारे में। तो सच मतलब बाद में मैं दीदी से बात किया था कमेंट पे कि दीदी देखो मतलब मैं तो नहीं देखा था, तो ठीक है हुआ हुआ, लेकिन और वीडियो मत बनाओ। कुछ कुछ घटिया कंट्रोवर्सी मतलब औरत ने ऐसे ऐसे मतलब कर रही है। वो एक एक जोन ने ये भी बताया कि वीडियो तो ज़्यादा इंट आर्यन करती, इंट खत्म आर्यन करती, शुरू भी आर्यन करती, क्योंकि आर्यन को ना आर्यन खुद ही करती, आर्यन को पसंद था कि वो खत्म करे और वो स्टार्ट करे। मैं अगर स्टार्ट करने जाती मेरे पास थे, मैं स्टार्ट कर रही हूँ ऐसे बोल के, वो स्टार्ट करती खत्म भी, वो स्टार्ट करती, और वो जैसे खत्म करती ना मुझे बहुत अच्छा लगती, जैसे बात करके खत्म करती, तो मैं भी बोलती अब तुम खत्म करो ऐसे बोलती, तुम्हारे मुंह पे सुनना बहुत अच्छा लगता है ऐसे, वो ही खत्म करती तो बोला था वो, उसने ज्यादा स्टार्ट करती खत्म करती ऐसे ऐसे। हाँ कुछ कुछ वीडियो में ये भी देखा कि वो उसके साथ मेरा कुछ मतलब गुस्सा चल रही है, मैं कैमरा के सामने नहीं आ रही हूँ ऐसा ऐसा, क्योंकि आर्यन मेरे खिलाफ गया था, मेरे खिलाफ जाके पैसा बहुत उड़ाती। अब मैं भी तो मेरा भी तो संसार है ना, पैसा तो मुझे भी मेरे संसार के लिए लिए रखना है ना। अगर उसको दूसरी मतलब बिना काम के लिए अगर खर्चा करे तो मैं तो बात करूंगी ना, तो वो मेरे बात सुनती ही नहीं, सुनती ही नहीं। बहुत लोगों को हेल्प किया पैसा देके, अब उसका जब प्रॉब्लम होती तब कोई नहीं आती पैसा देने के लिए, तब मैं उसको बुलाती कि तुम जिन लोगों को हेल्प किया था उन लोगों को अभी बोलो, उन लोगों को हेल्प करने के लिए बोलो, फिर बोलते हैं हाँ पक्का लगे, फिर बाद में
जो वही था, दूसरों को हेल्प करना बहुत पसंद करती वो, लेकिन दूसरों को हेल्प करके क्या फायदा ये। लेकिन थोड़ा उसके साथ लड़ाई होती, थोड़ा झगड़ा होती, फिर मैं डिवोर्स के बारे में क्यों बोलती, डिवोर्स के बाद बोले तो वो डरती थी, वो मतलब कभी मुझे छोड़ना नहीं चाहती। मुझे पता है मैं लाइफ क्या, फिर इस बारे में कंट्रोवर्सी होगा, लेकिन मैं नहीं चाहती हूँ कंट्रोवर्सी हुए। लेकिन अब कंट्रोवर्सी हुआ तो अब मुझे वो बोला ना, अब जो देखेगा थाना देखेगा। वो लोग कल मुझे बोल भी दिया, सिर्फ मुझे लिंक उन लोगों को शेयर करना है। वो बोला सिर्फ लिंक हम लोगों को शेयर कर देना। आप लोग तो नहीं मान सकते हो ना मिष्टी दास कि आर्यन नहीं है, मैं तो नहीं मानती। मैं देखो दीदी के पास आया, कल रात को सोया, सुबह उठ के दीदी को बोल रही थी, मैं 4 बजे सपने में देखा आर्यन भी आया मेरे साथ इधर। पता है मैं इससे पहले एक बहन के घर, वो बहन मुझे घर से लेके आ रही थी, उसका छोटी बच्ची, उसको छोटी बच्ची लेके आर्यन वीडियो भी किया था, उसके बच्चे को बहुत प्यार करती। तो वो बहन मुझे घर में वो छोटी बच्ची को लेके आया था उसके घर में। उसके घर में भी 2 दिन था कि मैं सपने देखा आर्यन आया मेरे पास मेरे साथ साथ। पता है मैं भी नहीं मानती कि वो नहीं है, मैं ये मानती हूँ वो हर टाइम मेरे साथ है। जैसे जिंदा थी मेरे साथ देके गया, मरने के बाद भी मेरा साथ दे रही है।